लीजन 5i जेन 6 10500H। कुछ क्वेश्चंस। जेन 6 के जितना लैपटॉप है सबके लिए ये कॉमन होगा, जो नहीं होगा बता दूंगा। लैपटॉप खोलने पे वारंटी वॉइड होती है? नहीं, नहीं होती है। कोई वारंटी वाला स्टिकर नहीं है। लैपटॉप चाहे पूरा का पूरा खोल दो, वैसे का वैसे लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, तोड़ मत देना कुछ। एस एस डी और एच डी डी, ये जिसमें कम बैटरी है ना। लीजन के दो बैटरी का वेरिएंट आता है, एक 40-50 के अराउंड, एक 80 के अराउंड। ठीक है, 80 वाला इंडिया में नहीं है, बट इंडिया में जो है छोटा वाला ही है। तो उसमें क्या है कि बैटरी यहीं तक आती है, ये दिख रहा है, बैटरी यहीं तक आती है। ठीक है। और यहाँ पे तुम ये लगा सकते हो, ये छोटा सा ये केबल दिख रहा है मदरबोर्ड से ये लगा हुआ, ये साटा वाला केबल। ठीक है ना। तो यहाँ पे तुम एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या एक्सटर्नल एसएसडी लगा सकते हो। अगर इस केबल को निकाल दिया यहाँ से, तो अगर यहाँ ठीक से देखोगे, यहाँ पे NVMe ड्राइव का स्लॉट, NVMe है ना, राइट साइड में है ना, हाँ। और यहाँ से लेकर यहाँ पे लग जाएगा। या तो SSD लगेगा या HDD लगेगा, दोनों नहीं लगेगा। ठीक है ना। ये ऑलरेडी एक SSD लगा है, उसके बाद है ये। ठीक है ना, ऑलरेडी एक SSD लगा है, ये वाला किधर गया, ये वाला SSD ऑलरेडी उधर लगा हुआ है, उसको छोड़ के ये वाला स्लॉट है। रैम इसमें RX 8 है या RX 16 है? एज एक्सपेक्टेड सस्ता वाला RX 16 है। कैसे पता चलेगा RX 8 है कि RX 16 है? लैंप को पलटाओ, पीछे देखो, यहाँ चिप नहीं बना हुआ ऐसा करके ब्लैक ब्लैक कलर का, तो ये RX 16 है। वैसे यहाँ लिखा भी है, देखो 1 RX 16। किसी के लैपटॉप में हाइनिक्स का होगा, किसी में कुछ और होगा, ब्रांड के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। RX 16 कहाँ से, 50 बार पूछ चुके हो कि RX 8 में फ़ायदा, हाँ बहुत फ़ायदा है, लेना चाहिए, मिलता नहीं। ऑनलाइन गैम्बल है, मंगा के देखो, हो सकता है ना आए, उससे अच्छा है ऑफलाइन जाओ, रैम उठाओ हाथ में और पलट के देखो कि उसके पीछे है कि नहीं। बाकी अगर R2 RX, ये RX 8 लिखा हुआ है अगर 1 RX 8, तो हो गया, बात ही खत्म, है ना। लेकिन पलटा के ज़रूर देखो, इसलिए ऑफलाइन, रैम ऐसी चीज़ है जो ऑफलाइन ही खरीद सकते हो। दूसरी चीज़ है कपड़े। अगला, कितना मुश्किल है लैपटॉप के अंदर जाना, विद द राइट टूल वेरी इजी, है ना। ये जो ऐसा चिसल्स है जो भी है ना, ये प्लास्टिक का, ये जहाँ भी है, मैंने बोला भाई को दिलवा दियो, इस टाइप का कुछ मिल जाए तो बहुत आसान है। गिटार पिक से ज़्यादा आसान इससे करना ऑनेस्टली। बस हल्का सा वो टाइट रहता है, करोगे ना एक आध बार तो खुद ही सीख जाओगे। ठीक है, ओके, बात खत्म।